हेलो गाइस, ये फ्लिपकार्ट से मैंने स्वेटशर्ट मंगाई है। सो हियर इज़ एन अनबॉक्सिंग ऑफ दिस। देखिए, प्रिंटेड स्वेटशर्ट है, ब्लू डॉट्स और ये यूनिक लाइन और डिज़ाइन के साथ है। लुकिंग नाइस। ये मैंने एम साइज़ मंगाया था विथ कैप। ये देखिए, इस पर पूरी पे ही सेम यही प्रिंट है। ये वीडियो के कारण कुछ ज़्यादा ही बड़ा दिख रहा होगा कि बहुत ज़्यादा है। ये कॉटन अच्छा है, कपड़ा काफ़ी अच्छा है। इस पर टैग लगा है, इस पर 100% कॉटन का लिखा हुआ है। क्वालिटी ठीक है, अच्छी लग रही है। देखिए, ठीक है, वेरी नाइस। पीछे से भी ऐसे ही है। एम साइज परफेक्ट आ रहा है।